हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। और मैंने ना बहुत सारा मतलब हर टॉपिक के ऊपर वीडियो डालते डालते मैंने देख लिया कि कौन सा वीडियो कैसा चलता है और कौन सी वीडियोस पे ज़्यादा मतलब ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। तो हमने देखा कि आप लोग ना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हो चैलेंजिंग वीडियो। तो इसलिए ना हम मतलब ऐसे ही बीच बीच पे ना मतलब चैलेंजिंग वीडियो को लेके आ जाते हैं। तो आज भी हम चैलेंजिंग वीडियो लेके ही आए हैं और आज हम करेंगे फिर से स्ट्रीजिंग चैलेंज। और जब तक मैं ना 10 तक ना मतलब ना कर लेती ना मतलब नहीं कर पाती हूँ, मतलब ट्राई कर रही हूँ, नहीं हो रहा है मुझसे। तो मैं आज फिर से 10 तक ट्राई करूँगी। तो चलिए ज़्यादा बात को ना बढ़ाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फटाक से 10 तक करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए रेडी। तो देखिए, मैं इस रीडिंग के लिए ये पेपर का टुकड़ा मैंने ले लिया है। एक, दो, तीन, चार, चार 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 चार, 5, 5 5 5 हो गया। पहले भी 5 तक ही कर पाई थी और आज भी पता नहीं क्या हो रहा है। 6, 6 तक ही हुआ। पता नहीं आज भी फिर से नहीं हुआ। और ये देखिए, ये वाला जो पहले जो मतलब जिसे मैं कर रही थी ना, वो थोड़ा सा गीला हो गया है, तो इसकी वजह से भी शायद नहीं हो रहा है। पता नहीं किस वजह से नहीं हो रहा है। तो आज भी हम 10 तक नहीं कर पाए और फिर से हमारा जो ये जो टारगेट है, हम 10 तक करने का जो टारगेट है, ये हम फिर से ट्राई करेंगे। और 10 तक जब करूँगी ना, तब मैं टाइटल पे लिख दूँगी कि 10 स्ट्रिजिंग चैलेंज डन। ठीक है। तो चलिए, आज का स्ट्रिजिंग चैलेंज भी हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। और वीडियो अगर थोड़ा सा भी आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है। और पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँच जाए। तो चलिए बाय, आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं कोई न्यू वीडियो के साथ। तब तक के बाय।